السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تمام تعریفیں تمام تسبیحات کبریائی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہے جو کائنات کے ذرے ذرے کا اکیلا خالق مالک اور مختار ہے جس کے فیصلوں پر کوئی شکوا نہیں اور جس کی قدرت میں کوئی شک نہیں بے شمار درود و سلام اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصی طور پر نبی آخر حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد تسلیما کثیرا کثیرا مجھ سے کہا گیا ہے 10 سے 15 منٹ بول سکتے ہیں 5-5 منٹ کے 3 الگ الگ باتیں اسی عنوان کے تحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی ہوئی ہیں اس پر میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا اللہ مجھے حق کہنے اور ہم سب کو حق سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے رب العالمین گیدڑ کی موت آتی ہے تو شہر کی طرف آتا ہے ویسے ہی ظالم حکمرانوں اور جاہلوں کی بربادی آتی ہے تو اللہ اس کے نبی کی شان میں گستاخی شروع کرتا ہے انہیں کبھی بھی اٹھا کے دیکھ لیجئے تاریخ آپ جس قوم نے اللہ اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اور اللہ کے دین سے ٹکر لی زیادہ دن تک زمین پر قائم نہیں رہی ایران کے بادشاہ کسرا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو پھاڑ کر پھینک کر اس پر پیروں سے کھندلا تھا اسے اللہ کے نبی نے دعا کی تھی اے اللہ جس طرح اس نے میرے خط کو پھاڑ کر پھینکا ہے ٹکڑے ٹکڑے کیا تو اس کی حکومت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے اللہ نے ایسا ٹکڑے ٹکڑے کیا ایران کی حکومت کو قیامت تک وہ امپائر پھر کھڑی نہیں ہو سکیں گی انشاءاللہ تو اللہ کے نبی کے خط کے ساتھ بے حرمتی کرے تو یہ حال ہے رسول اللہ کے ساتھ اگر بے حرمتی کرنے جائے تو آپ اندازہ لگائیے اِنَّ شَانِيَكَ اِنَّ عَاتِينَكَ الْكَوْسَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْهَرَ اِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ اور آپ کا دشمن ہی دم کٹا ہے کتنے لوگ جانتے ابو جہل کی نسل کو کتنے لوگ جانتے ابو لہب کے بارے میں تفصیلات لیکن کتنے لوگ جانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ دیکھ لیجئے تھوڑا ریسرچ کر کے تو مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کریں گے زیادہ دن عزت سے قائم نہیں رہ سکیں گے چاہے یہاں کے رہو چاہے باہر کے رہو کہیں کے بھی رہو اللہ اس کے نبی کی شان میں گستاخی کرے تو سمجھئے ذلت کا ویزا لگ گیا آج کل میں ٹکٹ مل جاتا انشاءاللہ اللہ چاہے تو ایک مسئلہ یہ ہو گیا دوسرا مسئلہ میرے بھائیوں بزرگو یہ ہے کہ یہ مرحلے آتے کیوں ہیں آپ یہ دیکھنا کہ کیا وجہ ہے اسلام پر ہر تھوڑے دن میں اٹیک ہوتا ہے اسلامک ٹیررزم اسلامک فینٹیزم اسلامسٹ ٹیرر اسلامک ایکسٹریمسٹ اسلامک فنڈامنٹلسٹ مسلم ٹیررسٹ مسلم فینٹک یہ تمام جملے مارکٹ میں میڈیا کی تھرو پولیٹیکل لیڈرز کیوں لے کر آتے ہیں یا پھر اللہ اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں یا اللہ کی شریعت پر سوال اٹھا کر بدتمیزی کیوں کرتے ہیں اس کے 2 وجوہات ہیں کتنے وجوہات ہیں ایک ہے اندر سے اسلام کا ڈر کہاں اسلام حاوی ہو جاتا کی کہاں اسلام غالب آ جاتا کی کہاں اسلام پہلے کا دور آ جاتا کی خلافت کا کہاں پھر وہ موقع مل جاتے اسلام کو کہ ایسٹ سے لے کے ویسٹ تک اسلام کا ماشاءاللہ طوطی بول رہا ہے اللہ کے کرم سے اور دنیا کے بڑے بڑے امپائر مٹی میں مل کے مسلمانوں کے پیروں میں ہیں وہ ہیبت جاتی جاتی نہیں اندر سے مسئلہ یہ ہے اسلام آیا پورے چوروں کی دکانیں بند ہوتی 4 چورہ مل کے آپس میں زندگی گزار لے سکتے ایک پولیس والا اور چور مل کے رہ سکتے آپس میں دنیا کا پولیس والا اسلام ہے انہیں آیا تو پورے چوروں کے دکانیں بند ہوتے تو اندر سے ہیبت رہتی
कहां इस्लाम आकर सिचुएशन हाथ से निकल जाती कि इसके लिए पहले से ही कुछ ना कुछ ग्राउंड बनाते रहो, इस्लाम को रोकते रहो, उस पर इल्जामात लगाते रहो, मुसलमानों को डिफेंसिव रखो, कुछ ऐसे काम करते रहो मुसलमान उलझे हुए रहना उधर और हम पर हावी ना होना, इसके लिए यह काम किया जाता है। एक बुनियादी वजह यह है। दूसरी बुनियादी वजह यह है, अल्लाह उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी क्यों की जाती है, वो है अल्लाह के खवानीन आने से मुट्ठी भर लोगों की आमदनी खत्म होती। कैसे? आज अगर आप शराब के कारोबार का स्टैटिस्टिक्स निकाल लिए, अगर आप मालूम कर लिए शराब के कारोबार का कितना रेवेन्यू पैसा रोटेशन में है, तो दुनिया भर में साल भर के अंदर कम से कम 10 ट्रिलियन डॉलर शराब के कारोबार में लगते हैं, कमाए जाते हैं। कितने? 10 ट्रिलियन डॉलर को अगर रुपये में ट्रांसलेट करके जीरो लिख लेते बैठे तो मैं समझता हूं एक कापी भर सकती, उतनी रकम शराब के कारोबार में है। और अल्लाह के हुक्म से एक आयत सूरह मायदा की 90 अल्लाह ने नाजिल फरमाई, नबी ने ऐलान कर दिया अल्लाह के कलाम और नबी की हदीस का असर के पूरे के पूरे अरब से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने शराब को खत्म करके रख दिया था। और अब हैबत यह है, यही मौका अगर दूसरे ममालिक में मिल जाए इस्लाम को तो वहां से भी शराब का कारोबार बंद हो जाएगा। फायदा क्या होगा? मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास के 50 लाख लोग जो यूरोप, अमेरिका और इंडिया जैसे ममालिक में हर साल मरते हैं वो बच जाएंगे, ये फायदा होगा। नुकसान ये होगा, चंद अरबपतियों का बैलेंस शीट थोड़ा कम हो जाएगा, अकाउंट थोड़ा कम हो जाएगा। वो अरबपति ये चीज नहीं होना चाहते, इसीलिए इस्लाम पर हमले चलते, अल्लाह उसके नबी की शान में गुस्ताखी की जाती, बुरा बताया जाता। इस्लाम मिडिल क्लास करोड़ों इंसानों को, मां बहन बेटे बेटियों को बचाना चाहता, वो लोग शराब पिला के मारना चाहते। अल्लाह के दीन के आने से उनको डर ये है उनका थोड़ा पैसा कम हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला की फजीलत, अल्लाह के अहकाम की रहमत उनको अंदाजा नहीं है, इसके लिए इस्लाम पर हमले करते रहते। हम डट के बोलेंगे इस्लामी कानून अल्लाह उसके नबी का आएगा इंशाल्लाह, करोड़ों यूरोपियन अमेरिकन और हिंदुस्तानी बचेंगे इंशाल्लाह। चाहे चंद करोड़पतियों को नुकसान होता है, होने दो, तुम इल्जाम लगाते जाओ, हम दीन फैलाते जाएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। एक मसला ये। दूसरा मसला सूद का कारोबार उठा के देख लीजिए आप, 20 ट्रिलियन प्लस डॉलर का कारोबार। किसान खुदकशी करके लाखों में मर जाए मसला नहीं, मिडिल क्लास बिजनेसमैन मर जाए मसला नहीं, मिडिल क्लास गरीब से गरीब होता जाए मसला नहीं, 40 करोड़ हिंदुस्तानी बिलो पॉवर्टी लाइन चले गए मसला नहीं, अरबपतियों की बैलेंस शीट पे फर्क ना पड़े। 20 ट्रिलियन डॉलर का कारोबार, गरीबों से खून चूस कर अमीर को अमीर बनाता है सूदी निजाम, गरीब को गरीब बनाकर मारता है। अल्लाह ताला ने एक आयत के जरिए, नबी के एक हुक्म के जरिए अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों मुसलमान सूद की लानत से निकल गए अल्लाह के करम। ये रहमत, ये बरकत, ये फजीलत यूरोप और अमेरिका में कहीं आ जाएंगी? कहां करोड़पतियों के कारोबार को नुकसान पहुंच जाएगा ये डर के इस्लाम पर हमले, अल्लाह उसके नबी की शान में गुस्ताखी की जाती है। अब तो प्रेसिडेंट भी उतर जा रहा, प्राइम मिनिस्टर भी उतर जा रहा, गवर्नर भी उतर जा रहा। क्यों? क्योंकि वो आखिरी टिमटिमाता चिराग है। जैसा मेरे उस्ताद अबू बकर हकानी हफिज़हुल्लाह ने अभी कहा है, अल्लाह उनको हयात दे, उन्होंने कहा कि आखिरी बस भड़कता चिराग है। वो हैबत है कहां इस्लाम घुसेगा और पूरे के पूरे यूरोप और अमेरिका पर गालिब आ जाएगा, कहां हमारे हराम के कारोबार बंद हो जाएंगे। तो वो हैबत की वजह से अटैक किया जाता है। इस्लाम आया, सूदी निजाम गया, करोड़ों गरीबों का, अरबों गरीबों का फायदा हो जाएगा। जकात का निजाम आएगा, अरबों अरबों लोगों का फायदा होगा, चंद करोड़पतियों का नुकसान होगा।
अगर सामने वाला इल्जाम लगाता है तो लगाने दे, हम डट के बोलेंगे बिला सूदी इस्लामी निजाम दुनिया में लाएंगे इंशाल्लाह, और सूदी निजाम को खत्म करेंगे, चाहे फ्रांस का सदर ठहरे चाहे अमेरिका का सदर ठहरे, तारीख में ऐसे लोग मट्टी में मिले हैं, फ्यूचर में भी मिलेंगे इंशाल्लाह, सुम्मा इंशाल्लाह, अल्लाह के कानून को हम बता कर रहेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और एक तीसरी बात अपनी बात को खत्म करने से पहले, अमेरिका से लेके यूरोप से लेके हिंदुस्तान तक हमने लेटेस्ट सर्वे निकाला है, कम से कम 5 करोड़ से ज्यादा लड़कियां 11 साल की उम्र से लेके, ज्यादा बोल रहा हूं मैं, जबकि हमने बनारस में वाराणसी के अंदर मोदी जी की कंस्टिट्यूएंसी में हमने स्टैटिस्टिक्स निकाला, 6 साल की बच्चियां भी इन्वॉल्व है, 6 साल की बच्ची से लेके लगभग 45-50 साल की औरत तक 5 करोड़ से ज्यादा लड़कियां रोजाना अपना जिस्म बेचती है, अमेरिकन रोड पर बेच रही है, यूरोपियन रोड पर बेच रही है, फ्रेंच लड़कियां अपनी इज्जतों को नीलाम कर रही है, लाखों में नहीं मिलियंस में, 1 मिलियन 10 लाख का होता है, मिलियंस में रोजाना। और अल्लाह का दीन आएगा, जिना को मुश्किल कर देगा, निकाह को आसान कर देगा, अल्लाह का दीन आएगा, मासूम बच्चियों के जिस्म को दरिंदे रोज रात में नहीं नोच सकेंगे, अल्लाह का दीन आएगा, हर एक मां बहन बेटी और बीवी की इज्जत महफूज रहेगी, अल्लाह का दीन आएगा तो अल्लाह ताला सबके लिए रहमत और सलामती लेकर आएंगे, एड्स और गोनोरिया जैसे बीमारियों से नस्ल बच जाएगी और हलाल की नस्ल पैदा होगी, और हलाल की नस्ल से सबसे ज्यादा तकलीफ किसको होती भाई, हराम की नस्ल वालों को। जो 15 साल का स्टूडेंट था स्कूल में, 3 बच्चों की अम्मा अपनी मां जैसी टीचर के साथ जो प्रेसिडेंट अय्याशी करकर अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाया, उन्हें दूसरे की मां बहन बेटी की इज्जत समझ सकेगा? जब खुद की मां बहन बेटी की इज्जत समझ में नहीं आ रही तो सैयदुल अंबिया शाफी महशर मकाम महमूद के मालिक साहेब बुर्राख और कुरान की इज्जत समझ में आती नहीं आती। क्यों नहीं आती? क्योंकि तुम्हारे दहन में वो चीज आई नहीं जिसको अल्लाह की रहमत और फजीलत कहते हैं, जिसको हिफाजत कहते हैं, जिसको शरीयत कहते हैं। तो अगर अल्लाह का कानून आया तो करोड़ों करोड़ों यूरोपियन और अमेरिकन बेटियां, इंडियन बच्चियां तमाम किस्म के फाहिशा हरकतों से बच जाएगी, इज्जत की जिंदगी गुजारेगी, चंद लोगों के कारोबार मुतासिर होंगे, करोड़ों बेटियों की इज्जत बच जाएगी, यह मंजूर नहीं है। इसीलिए अल्लाह उसके नबी पर इल्जाम, अल्लाह उसके नबी की शान में गुस्ताखी और अल्लाह के दीन पर इल्जाम लगाए जाते हैं। तो समझ गए आप लोग, पुलिस वाला आया तो डर किसको होता है, चोर को, पुलिस वाला आया तो डर किसको होता है, बेवड़े को, पीने वाले को, पुलिस वाला आया तो डर किसको होता है, जुआरी को, पुलिस वाला आया तो डर किसको होता है, जानी को। इसलिए अल्लाह का दीन जब आता है, इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम बोलते हुए और आगे बढ़ता है, तो तमाम चोर डाकुआ जानिया शराबियां जुवारिया नंबर 1 के बेवड़े जो है उनको अंदर से हैबत शुरू हो जाती, कहा हमारा शटर गिरता की बल्कि। तो भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, ऐसे मौके को फायदा बनाकर हम अल्लाह के दीन को फैलाएंगे इंशाल्लाह, हम अल्लाह के दीन को आम करेंगे इंशाल्लाह और शरीयत को आम करेंगे। टीवी पर मुझसे पूछ रहे हैं, इलियास भाई एक कार्टून अगर आ गया कोई बिल्डिंग पर फ्रांस के सदर के हुक्म से तो इसमें इतनी हाहाकार क्यों मच जा रही? मैं बोला भैया उन्होंने थोड़े दिन पहले श्रीराम और सीता जी का कार्टून भी सैंडलों पे बना दिए, जूतों पे बना दिए थे। नहीं नहीं आप मिसालें मत दीजिए, बुरा लगा ना, बोला मैं थोड़े दिन पहले मोदी जी का भी उन्होंने कार्टून टॉयलेट पेपर पे बना डाले थे, तकलीफ हुई? देखो आपको इनसे निस्बत है, हमको कायनात के रब अल्लाह और सैयदुल अंबिया रहमतुल्लिल आलमीन से निस्बत है, हमारी नस्लें कुर्बान अल्लाह के नबी की उज़्मत पर इंशाअल्लाह। हम खामोश नहीं रहेंगे, उठेंगे, खाल अल्लाह खाल रसूल अल्लाह तौहीद सुन्नत बयान करेंगे इंशाअल्लाह, शिर्क बिदात का खात्मा करेंगे, अल्लाह की शरीयत बयान करेंगे, इंसानी कवानीन की कमजोरियों को बताएंगे, और यकीनन ये दीन गालिब था इंशाअल्लाह गालिब रहेगा इंशाअल्लाह। मुसलमान कमजोर हुए थे शिर्क बिदात में पढ़कर, वरना अल्लाह का दीन कभी ना कमजोर हुआ था ना क्यामत तक कभी कमजोर होगा।
अल्लाह ज़िल क़ुव्वतिल मतीन का दीन है, मजबूत था, मजबूत है, मजबूत रहेगा। अब्दुल हादी मदनी हफिज़ुल्लाह ने हमसे कहा था 20 साल पहले, नसीहत की थी दाइयों को कि दीन अल्लाह का तरक्की करने वाला है, तुम जुड़ जाओ तुम भी तरक्की करोगे, छोड़ दोगे तो तुम जहां के वहीं रहोगे, अल्लाह का दीन आगे निकल जाएगा। तो भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, कामयाबी इंशाअल्लाह दीन वालों की है इंशाअल्लाह। और अब आखिरी 2 मिनट बचे हैं, 2 मिनट की बात समझा दूं। जब उम्मत खुद अल्लाह के नबी को रोडों पे नबी नबिया बोलकर बेहरमती कर रही, गंदे गंदे खवालियों में अल्लाह के नबी का नाम ला रहे, वहां नाचने वाली नाचरी सामने या खवाली चल रही, मोहम्मद फला मोहम्मद मोहम्मद, तुम्हारे बाप को पुकारते ऐसी, आपके अब्बा को पुकारते ऐसा, पूछिए जाके। उम्मत के लोगों ने अल्लाह के दीन के, अल्लाह उसके नबी के नाम को गानों में क्यों लाया, खवालियों में क्यों लाया, रोडों पे क्यों लाया, उम्मत ने बेहुरमती क्यों की? जब उम्मत ने बेहुरमती कर दी तो फिर आगे चलकर गैरों की हिम्मत बढ़ गई। उम्मत अल्लाह के नाम को, उसके नबी के नाम को अजमत से लेती, गैर की हिम्मत नहीं होती। हमने अल्लाह के नबी के नाम के साथ खिलवाड़ किया, इसीलिए आज गली गली जिल्लत नसीब हो रही है। अभी भी वक्त है भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, तौहीद व सुन्नत की तरफ आएं, शिर्क व बिदात से तौबा करें। तमाम हिंदुस्तान और दुनिया के मुसलमानों को भी मेरा नसीहत है, शिर्क व बिदात से, गंदे गंदे खवालियों से, हराम खवालियों से, शिर्क वाले खवालियों से, नाचने गाने वाले महफिलों से जहां अल्लाह के नबी के नाम की बेहरमती होती है, अपने आप को दूर रखें, तौबा इस्तगफार करें और अल्लाह के कलाम को पढ़ते हुए, नबी के हदीस को पढ़ते हुए अल्लाह ही की इबादत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाएं। इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं, हम पहले भी रूलर्स थे, आइंदा भी इंशाअल्लाह रूलर्स रहेंगे इंशाअल्लाह। मुझसे वो एक ही बात कही गई बीच में, 5 एकड़ ले लीजिए बाबरी मस्जिद की जगह पर, उसके बदले में मैं बोला 5 क्या रे बाबा, 10-15 एकड़ दूध वाले दही वालों को बांट देते थे हम लोग अल्लाह के करम से। तो ये 5 एकड़ गए, भाग्यनगर भागमती पसंद आई तो शहर ही बसा डाले हम, मालूम आपको हैदराबाद का नाम भागमती भाग्यनगर दूध वाली थी, सेटिंग जम गई, निकाह हो गया, हैदर महल नाम दे डाले, हैदर महल उससे हैदराबाद है, मालूम आप लोगों को। तारीख पढ़िए, जैसा अभी अब्दुल अजीज भाई ने कहा है, मालूमात हासिल कीजिए, नॉलेज गेन करिए। अल्लाह ताला से दुआ है रब्बुल आलमीन कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह के कलाम और नबी के हदीस को पढ़ने वाला बनाए, अल्लाह ताला हमको दीन फैला कर नाफिज करने वाला बनाए, अल्लाह उसके नबी के नाम की अजमत के लिए खड़ा होने वाला बनाए और गैरों में अपनों में दीन का सही मैसेज देकर अल्लाह उसके नबी के अहकाम को अच्छे से नाफिज करने वाला बनाए, अल्लाह उसके दीन पर जिंदा रखे, दीन पर खातिमा फरमाए। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलाम अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।